ये पहाड़ खामोश है, पर हर चोटी पर एक कहानी है। कहानी उस इंसान की जो गिरा, टूटा, थका, पर रुका नहीं। उसने ना हार मानी, ना हालातों से समझौता किया। उसने सिर्फ एक बात समझी, ऊंचाई तक पहुंचना है तो अकेले चलना होगा। ठंडी हवाएं, कांपते कदम, थकी सांसें, लेकिन जब मंजिल सामने दिखती है तो सब दर्द पूजा जैसे लगते हैं। याद रखो, जिंदगी भी एक पहाड़ है। रास्ते मुश्किल होंगे, पर जो चढ़ता रहेगा आखिरकार वो सूरज के सामने खड़ा होगा।